वाहे गुरु साहेब जीओ जेता समुंद सागर नीर भरिया तेते अवगन हमारे दया करो किश मेहर उपावो डूबदे पत्थर तारे जियाड़ा अग्न बराबर तपै पितर वगै काती प्रणवत नानक हुकम पुशानै सुख हो वह दिन राती। वाहिगुरु साहिब जीओ गुरमुख पै विच जमना पै विच रहना पै विच चलना साध संगत पै पाए विच भगत वशल कर अशल शलना जल विच कमल अलिपत हुए आस निरास वले वे वलना आहरण कन हीरे जुगत गुरमत निहचल अटल न टलना पर उपकार विचार विच जीव दया मोम वांगी टलना चार वरण तंबोल रस आप गवाए रलाया रलना वट्टी तेल दीवा होए बलना। वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह। परम सन्मान योग सत्कार योग गुरु सवारी गुरु प्यारी गुरु का खास रूप खालसा साध संगत जीओ सतगुरां दी अत्यंत बख्शिश दे सदका सरबत्माई भाई गुर सिख संगतां मिलजुल के साहिबां दे पावन पवित्र स्थान ते जुड़ मिल बैठे हो। सतगुरु ग्रंथ साहिब महाराज सच्चे पातशाह जी दी पवित्र गोद दा आनंद मान रहे हो। गरीब नवाज दा तार प्रभु जी दे अमोलक बचना नूं शरदा भावनी प्रेम सहित पढ़न सुनन वास्ते हाजरीन होने आ। महाराज गरीब नवाज दा तार प्रभु ने जो बचन गए भाई साहब भाई गुरदास साहब जी ने साढ़े ते कृपा कर दी शांतिदायक बचन जुड़न वाले बचन अंदरों तुरन वाले बचन प्रभु दे मिलापकारी बचन प्रभु दे मार्ग दे पांधियां लई सुखाला नक्शा उली के देन वाले बचन वो सानू बख्शिश कीते ने। भाई गुरदास साहब अपनी वारां दे द्वारा कृपा करदे आ रहे ने 18वीं वार दे द्वारा बख्शिश करदे ने। भाई गुरदास साहब कहिंदे गुरमुख पै विच जमना पै विच रहना पै विच चलना। गुरमुख दा जीवन ऐसा है कि वह गुरु दे सन्मुख हो के चलता है गुरु नू मुखी बनाउंदा है।
ਅਤੇ ਗੁਰਮੁਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਸਵਾਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਸੰਸਾਰ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਵੀ ਗੁਰਮੁਖਤਾਈ ਦੇ ਸਹਿਤ ਹੈ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਭੈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜੀਵ ਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਭੈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਭੈ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਭੈ ਨਹੀਂ ਔਰ ਉਹਦਾ ਜਨਮ ਲੈਣਾ ਵੀ ਭੈ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬਚਪਨਾ ਵੀ ਭੈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਕਿਸ਼ੋਰ ਅਵਸਥਾ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਭਾਵਨਾ ਸਹਿਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਮੁੱਖ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਜਪਦਾ, ਭਲੇ ਬਚਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਚਿੰਤਨ ਮੁੱਖ ਦੁਆਰਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਅੰਧਕਾਰ ਕੱਟ ਕੇ ਉਸ ਸਿੱਖ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਚਾਨਣਾ ਬਖਸ਼ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਨਣਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਕੋ ਬੈਰੀ ਨਹੀਂ ਬੇਗਾਨਾ, ਸਗਲ ਸੰਗ ਹਮ ਕੋ ਬਣ ਆਈ। ਗੁਰਮੁਖ ਦਾ ਜਨਮ ਭੈ ਵਿੱਚ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਭੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਮੰਨਦਾ ਹੈ। ਬਾਹਰੋਂ ਕੋਈ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਆ ਜਾਵੇ, ਉਹਦਾ ਭੈ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ। ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਮਾਂ ਦੇ ਉਦਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਭੈ ਨਹੀਂ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਡਰ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਸੁਰਤ ਜੁੜੀ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਡਰਦਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਬੱਚਾ ਇਹਨੇ ਜਨਮ ਲੈ ਲਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਨਿਰਭਾਉ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਭੈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜਨਮ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਇਸ ਜਨਮ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਬਗੈਰ। ਬੱਚੇ ਦਾ ਜਨਮ ਹੋਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਰੋਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਬੱਚੇ ਨੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਰੋਕ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਔਰ ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਤਾਕਤਾਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸੋਚਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ। ਸ਼੍ਰੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜੀ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕੰਸ ਨੇ ਬੜੇ ਉਪਰਾਲੇ ਕੀਤੇ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਸਕਿਆ। ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹਰਨਾਕਸ਼ ਨੇ ਬੜੇ ਉਪਰਾਲੇ ਕੀਤੇ ਕਿ ਮਾਰ ਸਕਿਆ। ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਔਰ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਖਤਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਬਾਬਾ ਪ੍ਰਿਥੀਆ ਜੀ ਨੇ ਬੜੇ ਉਪਰਾਲੇ ਕੀਤੇ ਕਿ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਇਆ। ਐਂਉਂ ਹੀ ਜਾ ਕੋ ਰੱਖ ਸਾਈਆਂ, ਮਾਰ ਸਕੇ ਨਾ ਕੋਈ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਰਖਵਾਲਾ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਸਕਦਾ। ਫਿਰ ਉਹ ਜੀਵ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਾ, ਆਤਮ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਭੈ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਬਾਹਰ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜਨਮ ਲੈਣਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਜਨਮ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਭੈ ਭਾਣੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਜਨਮ ਦੇਣਾ ਹੈ ਅਤੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਤਾਕਤ ਕੋਈ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ। ਬੱਚਾ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਸੰਤ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਉਂਦਾ ਹੈ, ਸੰਤ ਵਾਲੇ ਉਹਦੇ 'ਚ ਗੁਣ ਨੇ, ਇਹ ਵੱਖਰੀ ਬਾਤ ਹੈ। ਸੰਤ ਸੁਚੇਤ ਹੈ, ਸਾਵਧਾਨ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਔਰ ਬੱਚਾ ਹੈ ਆਚੇਤ ਹੈ, ਪਰ ਗੁਣ ਨੇ। ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਜੁੜ ਗਿਆ, ਉਹਦਾ ਵੈਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬੱਚੇ ਦਾ ਵੀ ਵੈਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਬੱਚੇ ਦੇ ਕੋਲ ਸੱਪ ਆ ਜਾਵੇ, ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਅਰਸ਼ ਘਰ ਨੂੰ ਸਿਰ 'ਤੇ ਚੱਕ ਲੈਂਦਾ, ਬੱਚੇ ਦੇ ਆਲੇ ਉਹਦਾਲੇ ਸੱਪ ਲਿਪਟਿਆ ਹੋਇਆ, ਪਰ ਬੱਚਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਖੇਡ ਰਿਹਾ। ਬੱਚਾ ਉਹਦੇ ਉਹਨੂੰ ਸੱਪ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਭੈਭੀਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਖੇਲਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਪਰਿਵਾਰ ਇਹ ਜਦੋਂ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਭੈ ਮਨ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਅਚੇਤ ਰੂਪ 'ਚ, ਬੱਚੇ ਦਾ ਕੋਈ ਵੈਰੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਸ ਨੇ ਪ੍ਰੇਮ ਜਿਤਾਇਆ ਉਸ ਦੀ ਗੋਦੀ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਔਰ ਉਹਦੀ ਗੋਦੀ ਵਿੱਚ ਚੜ ਗਿਆ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਔਰ ਦਾਈ ਗਏ ਜ਼ਹਿਰ ਆਪਣੀਆਂ ਦੁੱਧੀਆਂ 'ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਜਾ ਕਰਕੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਚੁੰਘਾਉਣਾ ਚਾਹਿਆ, ਮਹਾਰਾਜ ਉਹਦੀ ਗੋਦੀ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਗਏ।
ਉਹਨੂੰ ਵੈਰੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਮਾਰਿਆ ਵੀ ਅਤੇ ਤਾਰਿਆ ਵੀ, ਉਹਦੀ ਕਲਿਆਣ ਵੀ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਬਈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਈ ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਕਲਿਆਣ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਉਹਦੀ ਕਲਿਆਣ ਵੀ ਕੀਤੀ। ਵੈਰ ਨਹੀਂ, ਅੰਦਰ ਨਿਰਵੈਰ ਹੈ, ਬੱਚਾ ਨਿਰਵੈਰਤਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਉਂਦਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਭੈ ਨਹੀਂ, ਔਰ ਉਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਨ ਨਿਰਭੈ ਵਿੱਚ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਭੈ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਇੱਥੋਂ ਅਗੇਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚੱਲਦੀ ਨਾ, ਬਹੁਤਾਤ ਅੰਦਰ ਜੀਵ ਮਾਂ ਬਾਪ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦਾ ਭੈ ਮੰਨਦੇ ਨੇ। ਮੇਰੀ ਮਾਤਾ ਕੀ ਕਹੇਗੀ, ਪਿਤਾ ਕੀ ਕਹੇਗਾ, ਫੁਲਾਨਾ ਕੀ ਕਹੇਗਾ, ਮੈਨੂੰ ਝਿੜਕੇਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਮੁਖ ਹੈ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਭੈ ਕਿਸੇ ਦਾ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦਾ। ਭੈ ਭਾਏ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਉਹ ਭੈ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਅਤੇ ਭੈ ਵਿੱਚ ਚੱਲਣਾ, ਉਹਦਾ ਤੁਰਨਾ ਵੀ ਭੈ ਵਿੱਚ। ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਅਤੇ ਤਾਂ ਵੀ ਭੈ ਵਿੱਚ, ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਚਰਿਆ ਤਾਂ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਭੈ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਜਿੱਦਣ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਚੱਲਣਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਦਨ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਭੈ ਵਿੱਚ, ਔਰ ਸੰਸਾਰ ਤੋਂ ਕੂਚ ਕਰਨਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਭੈ ਭਾਈ ਵਿੱਚ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਅਤੇ ਡਰਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਅਤੇ ਪ੍ਰੇਮ ਕਰਦਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਪੇ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਤੂੰ ਦੇ ਲਈ ਜੀਵਨ ਜਿਉਂਦਾ। ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਨਾਸ਼ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਭਗਤ ਵਛਲ ਕਰ ਆਸ਼ਲ ਛਲਣਾ। ਪਰਿਪੂਰਨ ਪਰਮਾਤਮਾ ਭਗਤਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ, ਔਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹ ਆਸ਼ਾਲੇ, ਉਹ ਛਲਾਵੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਪਰ ਛਲਣਾ, ਉਹਨੂੰ ਛਲ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਭਗਤ ਗੁਰਮੁਖ ਬੰਦਗੀ ਵਾਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੂੰ ਵੱਸ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ। ਭਗਤਾਂ ਨੇ ਰੱਬ ਵੱਸ ਕੀਤਾ, ਪਾਪ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀਆਂ ਡੋਰਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੱਸ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਮਰਜੀਵੜਾ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਜਲ ਵਿੱਚ ਕਮਲ ਅਲਿਪਤ ਹੋਏ। ਜਿਵੇਂ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਲ ਨਿਰਲੇਪ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਗੁਰਮੁਖ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰਮੁਖ ਓਅੰਕਾਰ ਸੱਚ ਸਮਾਇਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਓਅੰਕਾਰ ਸੱਚ ਸਮਾਇਆ, ਜਿਹਨੇ ਉਤਪਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲ ਗਿਆ, ਜਿਹਨੇ ਜਨਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਜਿੱਥੋਂ ਚੱਲਿਆ ਸੀ ਗੁਰਮੁਖ ਚੱਕਰ ਕੱਟ ਕੇ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਉੱਥੇ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਜਿਹਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਬੀਰ ਸਭ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਾਹੀ ਕੇ ਸੰਗ ਤੇ ਵਿਛੋੜਾ ਤਾਹੀ ਕੈ ਸੰਗ ਲਾਗ। ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵਿਛੜ ਕੇ ਆਇਆ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ। ਗੁਰਮੁਖ ਉਦਾਸੀ ਸੋ ਕਰੇ ਜੇ ਸੱਚ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਅੰਦਰ ਉਪਰਾਮਤਾ ਤਾਂ ਹੈ ਜੇ ਉਹ ਸੱਚ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ, ਸੱਚ ਵੱਲ ਨੂੰ ਤੁਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਚਿੰਤਾ ਮੂਲ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਹਰ ਨਾਮ ਰੱਜਾ ਆ ਗਾਏ। ਗੁਰਮੁਖ ਨੂੰ ਚਿੰਤਾ ਨਹੀਂ, ਹਰੀ ਦੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਰੱਜ ਤ੍ਰਿਪਤ ਹੋਇਆ, ਹਿਰਦਾ ਪਾਵਨ ਪਾਵਨ ਹੋਇਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਸ਼ਬਦ ਸਾ ਲਾਹੇ, ਅਗਮਾ ਗੋਚਰ ਵੇ ਪਰਵਾਹੇ। ਔਰ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸਲਾਉਂਦੇ, ਗਮਤਾ ਤੋਂ ਪਰੇ, ਇੰਦਰੀਆਂ ਦੀ ਪਕੜ ਤੋਂ ਪਰੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੇ ਪਰਵਾਹ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਗੁਰਮੁਖ ਕੈਸਾ ਹੈ? ਗੁਰਮੁਖ ਸ਼ਾਂਤ, ਸਦਾ ਸੁਖ ਪਾਏ। ਗੁਰਮੁਖ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸ਼ਾਂਤ ਰਹਿੰਦਾ, ਟਿਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਹਿਲਦਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਮੁਜਸ਼ਮਾ ਅਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੁੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸੁੱਖ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਨੇ। ਗੁਰਮੁਖ ਹਿਰਦੈ ਨਾਮ ਵਸਾਏ, ਗੁਰਮੁਖ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾਮ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਂਤੀ ਹੈ। ਹਿਰਦੇ ਅੰਦਰ ਨਾਮ ਗੁਰਮੁਖ ਦੇ ਵਸਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖ ਹੋਵੇ ਸੋ ਨਾਮ ਬੁੱਝੈ, ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਮੁਖ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਗੁਰਮੁਖ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਬਈ ਨਾਮ ਕੀ ਆ।
नाम जपदा है, ये नाल वादा की है ना जपदा घाटा की है, ते नाम जप के काटे दुरमत का फाहा है। गुरमुख नाम जप जप के ना जड़ी भैड़ी माते ओदियां फाइयां पईयां होईयां उन्हां नूं कट देंदा है, खत्म कर लैंदा है। कहंदे गुरमुख उपजै साच समावै, गुरमुख जिहड़ा उपजे पैदा हुंदा है ते संसार दे विच विचरदियां होईयां जपदियां होईयां और आखर परत के वापस परमात्मा विच समा जांदा है, मिल जांदा है गुरमुख जिहड़ा है। और ना मर जम्मै ना जूनी पावै, गुरमुख ना जन्म विच आउंदा है ना मरदा है ते ना जूनियां विच पौंदा है, वो परमात्मा दा भेजिया आया है ते वो परमात्मा दे सद्दे अनुसार संसार नूं सेहत दे के चला जांदा है। जिन्हों महाराज मेर कर दिया जन्म मरण दोहू मैं नाही, जन पर उपकारी आए जी दान दे भगती लायन, हर स्यों लैन मलाए, वो रब नाल मिलाउण वास्ते आउंदे हो जम्मन मरण दे विच नहीं। गुरमुख सदा रह है रंग राते, गुरमुख परमात्मा दे प्रेम रंग दे विच रंगे रहिंदे ने, तदाकार रहिंदे ने, एक मेकता हासिल रखदे अणदिन लैंदे लाहा है। और सतगुरु गरीब नवाज गुरु अमरदास साहब कहिंदे रात ब दिने गुरमुख जेड़े ना लाहा लैंदे, वो केड़ा है लाहा नाम दा, प्राणी तू आया लाहा लैन लगा किरतो को फकड़े सब मुकदी चली रहना। गुरमुख जेड़ा है गुरमुख अखर जित तावत रहता, गुरमुख उपदेश दुख सुख सम सहता बराबर। गुरमुख जेड़ा दुख ते सुख दे विच बराबर सुरत नूं टका के रखदा, डोलन नहीं दिंदा। गुरमुख करनी कार कमावै ता इस मन की सोझी पावै, ओदी कार ऐसी है एहो जिहा जीवन कमाउंदा है वो गुरमुख है। वो गुरमुख दी गल भाई गुरदास जी करदे आस निरास वाले वै वलणा, कहिंदे जिहड़ी आस संसार विच ओदे संसार दीआं आसां तो निरास निर इशत हो जाना ते वालेवे संसार दे अंदर आ के धंदियां दे विच जेड़ा रहना और धंदियां दे विच जेड़ा वलना चक्कर पै जाना, धंदियां दे विच जीवन लिपट जाना, कहंदे ओदे तो रहत हो जांदा है। आहरण कन हीरे जुगत, धंदियां विच रहंदा होया गुरमुख किस तरह धंदियां विचों निकलदा ते धर्म दा धारनी हुंदा है। भाई गुरदास साहब कहंदे जिवें आहरण दे उपर और जिहड़ा हीरा रखिया जांदा है ते उपर उहदे कण वजदा है, कण हथौड़ा उह वजदा, पर उह थले भी ठोस है उपरों भी कण वज रहे है, ते कहंदे ओ हीरा टस तो मस नहीं हुंदा, उन्हों तोड़ फोड़ नहीं सकते। गुरमुख ऐसी जुगती दे नाल संसार विच रहिंदा है, दुख और सुख दर्दां दे संसार दे विच ना और हथौड़े वजदे ने दुख सुख दे, ओदे विच टस तो मस नहीं अपनी बिरती नूं होण देंदा। गुरमत निह चला अटल ना टलना, वो गुरमत नूं हिरदे दे विच निहचल रखदा, जिवें इस कण दी सट नाल हीरा टुटदा नहीं फुटदा नहीं तड़कदा नहीं और रड़कदा थड़कदा नहीं। कह लगे इसे तरह संसार दे विच गुरमुख जेड़ा है ना वो गुरमत तो टलदा नहीं और टाल मटोला नहीं करदा, गुरमत नूं हिरदे दे विच टका के रखदा ऐन एक रस बिरती नाल। चा दजी दया मोम वांगी टलना,
गुरमुख जदों बिरती नूं टकाउंदा है। भाई गुरदास साहब कहिंदे फिर की करदा, परोपकारी विचार विच, उह परोपकारी है ते उस परोपकार करन दी विचार विच बई परोपकार कीता जाए। गुरमुख जेड़ा है महाराज दे बचन कर दे, वह गुरमुख की परोपकार करदा है। और जी दया मोम वांगी ढलना, कहंदे गुरमुख दी निशानी यह आ कि जीवां दे उपर दया करदा है, तरस करदा है। और जीवां दे उपर दया करदा ते दुखी नूं वेख के, किसे तड़फ दे रोगी नूं देख के, किसे भुखे नूं देख के, और उहदे भोजन लई और उहदे रोग नूं दूर करन लई, उहदी मदद करन लई मन अंदरों जिहड़ा मोम वांगू ढल जांदा, दया विच आ जांदा। और गुरमुख उह नहीं कि जिहड़ा बिना कारण रोस आरोपे ते किसे नूं गाली गलोच करे। गुरमुख उह आ छोटियां दा वी अदब करदा है, बड़ियां दा सत्कार करदा। गुरमुख कदे किसे दा तिरस्कार नहीं करदा। इह गुरमुखां दे गुण ने। गुरबाणी पढ़न वाला इन्हां गुणां दा धारणी हुंदा जांदा है। महाराज दे बचनां नूं टुंबदे आ कहिंदे उह मोम वांगू ढल जांदा है। ते चार वर्ण तम बोला रस, चार वर्ण मिलके एक रूप हो जांदे, जिवें पान कत्था सुपारी चूना, इन्हां नूं इकट्ठे करके दा एक रंग बन जांदा जदों चबाउंदे ने। इदे तो यह उपदेश ना लै लेना कि शायद भाई पान चबाउण नूं गया है, नहीं। सिख धर्म अंदर तंबाकू ए पान सुपारियां आदि विवर्जित ने, और विवर्जित ने। इत्थे फिर भाई गुरदास साहब ने क्यों कहा, इन्हां ने उहदा एक रंग बन दी गल कीती, एग्जाम्पल चार चीज़ां दी दित्ती एक होण दी। ते चार वर्ण ने खत्री ब्राह्मण ते सूद ते वैश, उसे तरह कहंदे जिवें उन्हां दा चारां दा रंग एक हो गया ना, जदों इन्हां चारां वर्णा चों ने एक मत गुरु दी लै लई ना, ये एक बन जाणगे, इको एक रह जाणगे सिख। इन्हां दा गुरु एक, विचार एक, मर्यादा एक, किरदार एक, और मार्ग एक, संगत एक, पंगत एक हो जाएगी। इन्हां दा इको रंग होवेगा चारां दा, वो प्रेम परमात्मा दे नाल, परमात्मा नाल जुड़ जाणगे। कहंदे ऐं चारां दा इको रंग हो जाएगा, आप गणाए रलाया रलना। और कहंदे आपा जिहड़ा सी ना गवा के, आप गवाए, ते महाराज वी बाणी अंदर कहंदे आप गवाइए तां सौह पाइए, और कैसी चुतराई, और केड़ी सियाणप है जिहदे नाल रब मिल जाएगा। आपा मटा, आपा गवा, प्रभु नूं पा लवेंगा। भाई गुरदास साहिब कहंदे आप गवाए रलाया रलना, जदों आपा गवाता प्रभु दी संगत विच रल जावेगा नाल दे संगी साथियां नाल। पहलां तां वेखदा नहीं इहने कपड़े किहो जे पाए, मैं थोड़ा जिहा इधर नूं सरक के हो जा, और दूजे ने किवें जे बैठा मैं इधर नूं हो जा। पहलां बिरती ए, फिर सारे भैन भरा दिसन लग पैंदे, फिर सारे सतसंगी दसन लग जांदे, फिर सारियां दे नाल बैठ के पंगत विच रोटी खावेगा। पहला दिसदा है किसी की झूठ मैं क्यों मानदा, ये मेरे चक्कर मैं बहुत वड्डा है। फिर वो कहिंदा नहीं तू मेरे भरा लिया, मंग मंग के भांडे पकड़नगे। जदों अंदर बदल जांदा, कहिंदे उन्हें आपा गवा दिता है, हुण प्रेम का रंग उपज गया है। सारिआं नूं गुरु की संगत जानदा, सारिआं विच गुरु का वासा जानदा, मनदा बई ये संगत है, संगत विच गुरु है, ते ये छकन वालिआं दे बर्तन मांजने गुरु दे बर्तन मांजने आ। इन्हां दा अदब सत्कार करना, गुरु दा अदब ते सत्कार करना है। वो तां सेवा करदा है, फिर उसने ये भावना लैके
सतगुरु की संगत विच रलना रल जाता मिल जाता एक रूप हो जाता। जिन्ना चिर अंदर दुई आ ना मम्मी कही जावांगा नहीं मैं बड़ा गुरमुख नहीं कहन मात्र ना होवे मैनू पता भी मेरे अंदर छूत छात किन्नी है ते जे मैनू पता ते तुहानू भी सारिया नू सुनन वालिया नू पता ही हुंदा भाई आपां कई जगावां ते वेख लैने इत्थे की हो रहा है ते घरां विच भी तू तू मैमा हो जांदी है कोई किसे दे भांडे तला के मारदा कोई किसे दे नहीं। एक ध्यान रखना गुरु घरां च सेवा करदे आ करनी चाहीदी ये साडे लई सिख्यादायक है गुरु की संगत है। इत्थे तां असीं गुरुद्वारा साहिब तां भांडे खोहणे एक दूजे दे हत्थ चों लियाओ जी मैनू सेवा लियाओ जी मैनू ते घरे किसे बजुर्ग होवे कोई छोटा होवे कोई वड्डा होवे उहदे भांडे चला के मारदे आ मेरे तो नहीं तेरा स्यापा हुंदा आपे आपदे मां दा मैं क्यों लावां मैं क्यों तैनूं रोटी फड़ावां मैं क्यों तेरे ना आ करा नहीं गुरबको उत्थे भी भावना गुरु वाली रखिया करिए फिर सुख होने आ। इत्थे सिख्या देंदा सतगुरु जिवें इत्थे संगत दे नाल बिना भेद भाव दे विचरदा है ना ये भी सेवा ही ते घर दी भी वो सेवा ही। इस चीज़ नूं इत्थे छड के ना जाइए इत्थे सेवा कर ली मैं बर्तना दी घरे नहीं करनी घरे भी कर और बच्चों की बजुर्गों की बर्तना की सेवा कर उन्हां नूं प्रशादा पानी बच्चों नूं बजुर्गों नूं छकाउण दी कर। इत्थे बड़े सुंदर बोल बोलदा बड़े सत्कार वाले उन्हां नूं भी बोल तेरा भला होवेगा गुरमुख दी इह निशानी है। और भाई साहब कहिंदे उह रल जांदा है मिल जांदा है गुरु नाल भी ते संगत नाल भी सतगुरु हिरदे अंदर आ भावनी प्रगट कर देंदे आ। वट्टी तेल दीवा होए बलना जिस तरह वत्ती ते तेल दीवा तीन चीज़ां हुंदियां है ना ते फिर वो दीवा बलदा चौथी अगन नाल फिर वो बलदा फिर उत्ते अग लगदी जे वत्ती ना होवे तेल होवे फिर भी नहीं बलदा जे दीवा ही ना होवे ते वत्ती ते तेल कित्थों आएगा। और ये तिने चीज़ां नाल बल के चानण दिंदा है संगत पंगत ते सिमरन फिर अंदर दा दीवा जलेगा। और सेवा सिमरन और प्यारे गुरु की पंगत भावना दे नाल और इसे तरह ये भावना वधाउणियां ने अंदर दीवा नाम दा जलाउणा है वो दीवा नाम वाला फिर जलेगा ते जदों दीवा जलेगा ना निम्रता विच आके फिर दीवा बले अंधेरा जाए वेद पाठ मत पापा खाए वो पापा वाली बिरती जिहड़ी आ अंदरों नष्ट हो जाएगी खत्म हो जाएगी। भाई गुरदास साहब अगली पौड़ी द्वारा कहंदे सत सन तोख दया धर्म अर्थ क्रोड़ ना ओड़क जाने। सत सत स्वरूप परमात्मा संतोख संतुष्टता दया धर्म धारण करना अर्थ पदार्थ आदि करोड़ों की गिनती विच होमन कहंदे ना ओड़क जाने इन्हों का भी कोई ओड़क अंत नहीं जानता कि सच स्वरूप परमात्मा और संतोख ये परमात्मा वाले गुण ना परमात्मा का कोई अंत जानता है ना इन्हों गुणा का कोई ओड़क थौ लभदा। भाई साहब कहंदे चार पदार्थ आखियां ना होए लाखून ना पलवर वाणे कह लगे चार पदार्थ जेड़े आखे जांदे ने और वो धर्म अर्थ और जेड़ा काम ते मोख धर्म दे धारनी होना और स्वकामनावां दी पूर्ति लई अंदरों चलना उहदे नाल सेवा सिमरन करनी और अर्थ पदार्थ जेड़े आ उन्हां दी बौलता लई और इकट्ठे करने ते जेड़ी हैगी आ मोक्ष वो भी प्राप्त होनी उहदी इच्छा करनी। भाई साहब कहंदे आ जदों ऐसा होया होए लखून ना पल परवाने कहंदे सब कुछ लखां दे रूप विच हो जावे ना पल परवाने परमात्मा नाल जिहड़ा पल मात्र जुड़ जाना ना
ਉਹਦੇ ਬਰੋਬਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਔਰ ਪਰਵਾਣੇ ਨਾ ਪਲ ਪਰਵਾਣੇ ਗੁਰਮੁਖ ਦੇ ਪਲ ਮਾਤਰ ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੁਲ ਨਹੀਂ ਔਰ ਤੁਲ ਸਕਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਰਿਧੀ ਸਿੱਧੀ ਲੱਖ ਲੱਖ ਲੱਖਾਂ ਰਿਧੀਆਂ ਲੱਖਾਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਨਿਧ ਨਿਧਾਨ ਲੱਖ ਤਿਲ ਨਾ ਤੁਲੈ ਤੁਲਾਣੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਲੱਖਾਂ ਨਿਧੀਆਂ ਲੱਖਾਂ ਖਜ਼ਾਨੇ ਔਰ ਤਿਲ ਨਾ ਤੁਲਾਣੈ, ਤਿਲ ਮਾਤਰ ਵੀ ਗੁਰਮੁਖ ਦੀ ਕਰਨੀ ਅਤੇ ਸਿਮਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕਰਨੀ, ਉਹਦੇ ਤਿਲ ਮਾਤਰ ਸਮੇਂ ਜਿੰਨੇ 'ਚ ਵੀ ਲੱਖਾਂ ਰਿਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਅਤੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਉਹਦੀ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਤੁਲ ਸਕਦੇ। ਸਿਮਰਨ ਅਤੇ ਸੇਵਾ ਵਾਲੇ ਦੀ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਉਪਾਧੀ ਹੈ, ਰਿਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਅੱਗੇ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਜਪਣ ਵਾਲਾ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਦਰਸ਼ਨ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਸੰਜੋਗ ਲੱਖ, ਔਰ ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਅਤੇ ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਲਾਉਂਦੇ ਧਿਆਨ ਲਾਉਂਦੇ ਜੋਗੀ ਜਨ, ਅਤੇ ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਆ ਛੇ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਔਰ ਸ਼ਬਦ ਸੁਰਤ ਲਿਵ ਲੱਖ ਹੈਰਾਨ, ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਔਰ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਸੁਰਤ ਜਿਹੜੇ ਆ ਜੋੜਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਦੇ ਹੈਰਾਨ ਹੁੰਦੇ। ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਸਿਮਰਨ ਅਸੰਖ, ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ, ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਬੜਾ ਧਿਆਨ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਚਿੰਤਨ ਕਰਦੇ, ਐਸੇ ਅਨੇਕਾਂ ਨੇ ਭਗਤ ਜੁਗਤ ਲੱਖ ਨੇਤ ਵਖਾ ਨੇ, ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ। ਔਰ ਕੋਈ ਪੁੱਠਾ ਲਟਕਿਆ ਹੋਇਆ, ਕੋਈ ਧੂਣੀਆਂ ਤਾਪੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਜਲਧਾਰੇ ਕਰਦਾ, ਪੁੱਛੋ ਜੀ ਇਹ ਭਗਤੀ ਕਰਦੇ? ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਦੁਨੀਆ ਕਹਿੰਦੀ ਭਗਤ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਲੱਖ ਨੇਤ ਵਖਾ ਨੇ, ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਨੇਤ ਨੇਤ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਛੇਵੀਂ ਤੁਕ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਰਮ ਪਿਆਲਾ ਸਹਿਜ ਘਰ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਦਾ ਪਿਆਲਾ, ਉਹਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਉਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸਹਿਜ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਐਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਗੁਣਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਕੇ ਰਿਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਨੂੰ ਹਉਮੈ ਆ ਜਾਂਦੀ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਰਾਮਾਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਆਹ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਗਿਆਨ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਮੈਂ ਧਿਆਨ ਬਹੁਤ ਜੋੜਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਹਉਮੈ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ, ਪ੍ਰੇਮ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਭਾਵੇ ਉਹਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਸਹਿਜ ਘਰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ। ਗੁਰਮੁਖ ਸੁਖ ਫਲ ਝੋਜ ਵਡਾਣੇ, ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ ਸੁਖ ਫਲ ਇਹ ਔਰ ਝੋਜ ਵਡਾਣੇ ਉਹ ਵੱਡੇ ਕੌਤਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਅਚਰਜ ਰੂਪ ਜਿਹੜੇ ਝੋਜ ਨੇ ਔਰ ਉਹ ਵੱਡੇ ਨੇ। ਮਤ ਬੁੱਧ ਸੁੱਧ ਲੱਕ ਮੇਲ ਮੁਲਾਣੇ, ਜਦੋਂ ਮਤ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਗਈ, ਬੁੱਧੀ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋ ਗਈ, ਪਾਵਨ ਹੋ ਗਈ, ਲੱਖ ਉਹਨੂੰ ਜਾਣ ਕੇ ਫਿਰ ਮੇਲ ਮੁਲਾਣੇ, ਫਿਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦਾ ਮੇਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਉਹ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਸੰਗ। ਗੁਰਸਿੱਖ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਸਭ ਤੋਂ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟਤਾ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਉਸ ਅਕਾਲ ਦੀ, ਜਪ ਤਪ ਸੰਜਮ ਲੱਖ ਲੱਖ, ਲੱਖਾਂ ਕਿਸੇ ਜਾਪ ਕਰ ਲਏ, ਲੱਖਾਂ ਤਪ ਸਾਧਨਾ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੰਜਮ ਸੰਕੋਚਨਾ ਔਰ ਲੱਖਾਂ ਨੇ ਆਰੰਭ ਕੀਤਾ। ਹੋ ਮਜਗ ਨਈ ਵੇਦ ਕਰੋੜੀ, ਔਰ ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਹਮਨ ਕਰੋੜਾਂ ਕੀਤੇ, ਕਰੋੜਾਂ ਜਗ ਨਈ ਵੇਦ ਕਰੋੜੀ, ਅਤੇ ਕਰੋੜਾਂ ਵਾਰ ਪੂਜਨ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਪੂਜਾ ਚੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਵਰਤ ਨਿਮ ਸੰਜਮ ਘਣੇ, ਬਹੁਤ ਵਰਤ ਰੱਖੇ, ਬੜੀਆਂ ਸੰਕੋਚਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਘਣੇ ਬਹੁਤੇ ਜ਼ਿਆਦੇ ਨਿਯਮ ਨਿਭਾਏ। ਕਰਮ ਧਰਮ ਲੱਖ ਤੰਦਾ ਮਰੋੜੀ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਰਮ ਅਤੇ ਧਰਮ ਦਿਖਾਵੇ ਵਾਲੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਕਰਮ ਧਰਮ ਪਾਖੰਡ ਜੋ ਦਿਸੈ ਤਿੰਨ ਜਮ ਜਾ ਗਾਤੀ ਲੂਟੈ, ਉਹ ਕਰਮ ਲੱਖਾਂ ਕੀਤੇ ਅਤੇ ਤੰਦ ਮਰੋੜੀ, ਜਿਵੇਂ ਤੰਦ ਮਰੋੜ ਕੇ ਵੱਟ ਚਾੜ੍ਹ ਦੇਈਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਟੁੱਟ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਭਾਵ ਸੂਤ ਦੀ ਮਾਲਾ ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਅਵਗਣਾ ਵਾਲੀ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਗਏ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੀਰਥਾ ਪੁਰਬ ਸੰਜੋਗ ਲੱਖ, ਤੀਰਥਾਂ ਲੱਖਾਂ 'ਤੇ ਫਿਰੇ, ਲੱਖਾਂ ਵਾਰੀ ਨਹਾਤੇ ਅਤੇ ਲੱਖਾਂ ਪੁਰਬਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ, ਜਿਵੇਂ ਜੀ ਇਹ ਸੂਰਜ ਗ੍ਰਹਿਣ ਦਾ ਔਰ ਸਮਾਂ ਆ ਗਿਆ, ਇਹ ਫਲਾਨਾ ਜੋੜ ਮੇਲਾ ਜੀ ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਨਹਾਓਗੇ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਕੂਨ ਮਿਲੇਗਾ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੱਖਾਂ ਹੀ ਔਰ ਪੁਰਬਾਂ ਦੇ ਸੰਜੋਗ ਕੀਤੇ, ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਉਪਕਾਰ ਨਾ ਓੜੀ,
ना पुन्न ना दान उन्हां तीर्थां ते जाके जिहड़े करदे रहे और दूजिआं दे ताईं ओड़ी उन्हां नाल भी ओड़क ना लभी वह भी उत्थों तक ना पहुँचना किते उन्हां ने भी कुछ पल्ले ना पाया उहदे नाल भी ओड़ी ओड़क ना लभा। देवी देवा सारे वने देवियां ते देवते उन्हां नूं सारे वने उन्हां नूं जपना उन्हां दी सेवा करनी। कहिंदे बड़ी लखां ने सेवा कीती पर अंदर दी शांति ना मिली अंदर दा सुख इन्हां नाल ना मिलिया। वर सराप लख जोड़ वछोड़ी देवी देवत्या ने प्रसन्न होकर किसी नूं वर देना चाहिया ते किसी नूं सराप देना चाहिया वह बस किसी नूं जोड़न लग पे ते किसी नूं तोड़न लग पे। उन्हां ने काम ये आरंभ दिते दर्शन वर्ण वर्ण लख और जेड़े छे दर्शन छे फिरके सन और जोगियां दे बारह फिरके और उन्हां ने वर्ण और ते अवर्ण जेड़े चार वर्ण ते वर्णा तो रहत लखां सन। पूजा अर्चा बंधन तोड़ी पूजावां दे अंदर ते अर्चा जेड़ियां आ करके छड़काओ आदि करने उहदे विच जुड़े हुए सन। पूजा आदि कर्मां दे विच कहन लगे ऐसा हो गया उन्हां पूजा दे नाल और बंधन तोड़ी अपने बंधना नूं तोड़ना चाहुंदे। लोक वेद गुण ज्ञान लख लोक ते जिहड़े वेद ने ते उन्हां दे गुण ते वेदां दा ज्ञान लख लखां रूप अंदर और जोग भोग लख झाड़ पछोड़ी कहिंदे जोग जुड़ना ते भोग पदार्थ लखां ते और झाड़ जिहड़े झाड़ के पिछे सुट देने और उन्हां नूं सुट दिता और सचो उरै सब केहो। भाई गुरदास साहब सतवीं तुक विच आके कहिंदे जिन्नियां दी उत्ते गिनती कीती ना ये जिन्ने देवी देवते जिन्ने कर्म धर्म जिन्ने जप तप रिधियां सिधियां और तीर्थां दा भ्रमण करना तीर्थां ते दान करना बिन परमात्मा दे नाम तो बगैर वैगुरु तो भाई गुरदास साहब कहिंदे सचो उरै सब केहो ये सारे सच तो उरा ने साचे परमात्मा सारे दे सारे परमात्मा तो उरे परमात्मा तक कोई दी पहुँच नहीं परमात्मा तक कोई नहीं पहुँचया। लख सियानप सबा थोड़ी कह लगे लखा सियानपा होवन ते उस सभा दे विच आ जाना और लखा सियानपा भी प्रभु दी सभा विच और थोड़ी घट ने उपर सच आचार चौपूड़ी कह लगे सारियां दे उपर सारियां तो सरमौर सच परमात्मा है और परमात्मा ने उपर सब तो रखिया है वो परमात्मा दा नाम ये सारे दे सारे फिर के परमात्मा तो उरे ने परे वाला इन्हां चो कोई भी नहीं। भाई गुरदास साहब कहिंदे सतगुर सच्चा पातशाह अगली पौड़ी विच कहिंदे जिहड़ा अकाल पुरख वाहगुरु है ना वो सच्चा पातशाह दुनिया दे पातशाह झूठे ने ते उन्हां दीआं वस्तु भी झूठियां राजधानियां भी झूठियां सभावां भी उन्हां दीआं झूठियां न्याओ भी झूठ दा कर दे ते अज भी अदालतां विच यही हुंदा है ना अदालत तां इनसाफ लई है पर न्याओ झूठे दा वड्डी लै के गवाही दे दिंदे आ ते और जिहड़ा झूठा हुंदा है उहनूं बरी करा दिंदे जी इह तां बड़ा सच्चा सुच्चा ते सच्चे नूं कैद करा दिंदे आ और झूठ ही होया ना होर की झूठ दा ही पलंदा ना। प्रभु जिहड़ा है उह न्याओ सच दा करदा है खुदा जिहड़ा अदल करदा है अन्याय नहीं करदा ओदी सभा दे विच कोई वकील नहीं कोई वड्डी लैके अगवाई नहीं दे सकदा क्योंकि वह परमात्मा सारिआं दे हिरदिआं दी जानण वाला हुंदा है उहनूं पता है बई इहने की कुछ कीता है उहनूं किसे तो पुछण दी लोड़ नहीं पैंदी। बाकी तां सारे दे सारे झूठे ने पातशाह वो सच्चा पातशाह है सच्ची ओदी सभा है। साध संगत सच तख्त सुहिला और साध संगत रूपी साध संगत ते ओ जिथे न्याय करदा है ना ओदा ओ सच्चा तख्त ते बड़ा सुहावना जिथे परमात्मा बैठ के न्याय सच दा करदा है। सच शब्द टकसाल सच
सच्चा प्रभु दा शब्द है ते सच्ची उहदी टकसाल जिथे शब्द घड़िया जांदा जिथे उपदेश और दिता जांदा। अष्ट धात एक पारस मेला, अठ धातां नूं पारस छो के और एक मिला के एक कर देंदा है गुरु जिहड़ा है। और जिहड़ा चार वर्ण चार मजमा नूं अठां नूं मिला के एक संगत बना देंदा है, एक रूप कर देंदा है। सच अब चल राज है, सच्चा परमात्मा जिहड़ा वाहगुरु ना उहदा राज हिलण चुलण वाला नहीं, वह टिकाए मान है। दुनिया के राजियां दे राज पलटदे ने, हुण वी तां राजे राज ही कर रहे ना, मुख्यमंत्री कह लो प्रधानमंत्री कह लो, इन्हां दा वी समां नीयत ते प्रजा जिहड़ी है फिर पलटा लवा देंदी है और उन्हां नूं उन्हां दी नीति दिखा देंदी। पर परमात्मा दा जिहड़ा राज है ना उन्हूं कोई तौंखला नहीं, जो किश करे सो आपे करे। ये नहीं भाई सारी लुकाई मिल के गए कि अहीं तां नवां रब बनाउणा तैनूं तां लाउणा, ये नहीं कर सकदे। उहदा राज अटल है, ना वो किसे नाल अन्याय करे। जे उहो जे कर्म है उहो जिहा फल उहने भुगता देना, जिन्ना मर्जी रोई जाइए हाड़े कढ़ी जाइए मैनूं कर दे आ कर दे, कहिंदे नहीं जे बख्शाउणा सी जिउंदे जी चंगे कर्म कर लैंदा, जिउंदे जी बख्शा लैंदा, हुण नहीं बख्शिया जाणा, हुण तां इहदा बच्चा भुगतान भुगतना पैणा है। इस करके उहदे राज नूं कोई हिला नहीं सकदा। और भावें सारी लुकाई दुहाइयां पाई जाए, जे लोकां दे वास होवे ना ये सारे लोग धरने ते बह जाणा, ही तां रब बदलना है नवां रब बुलाउणा है ते अपने और इस संसार दे नीतिवाना ने कहना सी वोटां पाओ नवां रब बनावांगे, फिर ये काम कर देना सी इन्हां ने। और कहिंदे ओ सच्चा उहदा तख्त है, अठ धातां नूं मिलाउंदा ते सच्चा अबचल राज है, सच महल नवहान नवेला। उहदा सच्चा महल सचखंड रूप, नवहान नवीन ते और नवेला जिहड़ा नवें तो नवां सुंदर महल है जिहड़ा सदा ही नवां रहिंदा। असी महल पाइए घर बनाइए पुराना हो जाता, रब दा महल पुराना नहीं हुंदा, वो सदा नवा है ते वो आप नवा है। और सच्चा हुक्म वरतदा, उहदा झूठा बोल नहीं अणथा बोल नहीं, उहदा सच्चा हुक्म है ते सारे वरतारा वरतदा है, सारे ही वरतदा है। महाराज साहब कहंदे सच अमर सचो रस केला, सच्चा उहदा अमर हुक्म है ते सच उहदा रस केला, वह खुशियां बख्शदा है सारियां नूं आनंद दिंदा है सच्चा। और जिहड़ा जिहदे ते उह प्रसन्न हो जांदा, महाराज मेर कर दे सच्ची सिफत सलाह, सच सच्ची उहदी सिफत ते सच्ची सलाह, सच सलाहाना अमृत वेला। सच्चे नूं सलाउणा, सच्चे दी सिफत सलाह करनी कदों करिए, भाई गुरदास साहब कहंदे अमृत वेला, अमृत वेले परमात्मा दा आराधन कर, उहदी याद विच जुड़। पहलां तां मनुख ना वस्तु पाण वास्ते मुरातबा पाण वास्ते दात लैण वास्ते बड़े जतन करदा, जपदा आराधदा, ते जिद्दन उह दात पूरी हो जावे रब दातां बख्शदा है, ये कुछ मंगदा नहीं। और ये नहीं कहिंदा भी इन्ना कुछ दे ते फिर आ करूँ, फिर तैनूं पुत्तर देऊं, फिर तेरे पुत्तर दा मंगना कराऊँ, इन्ने देवेंगा ते इन्ने देवेंगा ते फिर इहदा आनंद कारज पढ़ाऊँ, इन्ने देवेंगा ते फिर तेरे किते पोते पोती दा मूँह देखेंगा, नहीं तो मैं नहीं आउण देना। रब नहीं ये करता, रब बड़ा दयालू है। असी जदों दात पा लैने ना पुत्तर दी धी दी, पुत्तर धी ने मुरातबा लैना है, असी अरदासां बेनतियां करदे प्रभु कृपा कर देंदे ने, त्रुट जांदे, पर मुड़ के साडे अंदर उह भावना नहीं रहिंदी। असी जिवें पहलां आराधदे हुंदे ना प्रभु नूं, बड़ियां लिलणियां कढ़दे, उवें शुकराना नहीं अदा करदे। गल तां फिर भी है, फिर भी परमात्मा नाल इउं ही प्यार रखीए। जदों बापू तो पैसे लैने आ उदों इधर दी उहनूं जफ्फी पा ली, इधर दी जफ्फी पा ली, मोढ़े तो आया इधरों आया, ते जदों पैसे लै ले बापू नूं पाणी दा गलास ना फड़ाया, ये ना होवे, ऐसा प्रेम ना होवे। बापू नाल सदीव ही प्रेम होवे, प्रेम होवे ते बापू नूं कहन दी लोड़ ना पवे, उह आपे कहिंदा लै पुत्रा कुछ खा ली, कोई लोड़ तां नहीं तैनूं, पहली गल उहनूं पता ही हुंदा है।
ਇਹ ਸੰਸਾਰੀ ਬਾਪੂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਦੀ ਜਾਣਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਇਸ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਇਸ ਧੀ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਦਾਤ ਬਖਸ਼ਦਾ। ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰ ਬਾਪੂ ਆਪਣਾ ਘਰ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਸੰਸਾਰੀ ਆ ਉਹ ਹੀ ਗੁੱਸੇ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜੇ ਭਿੜੇ ਹੋਈਏ, ਉਹਦੇ ਅਨੁਕੂਲ ਨਾ ਚੱਲੇ ਹੋਈਏ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਕਈ ਵਾਰ ਬੇਦਖਲ ਵੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਇਹੋ ਹਾਲਾਤ ਨੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਔਰ ਰੱਬ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੋਂ ਉਲਟੇ ਚੱਲੇ ਹੋਈਏ ਨਾ, ਅਤੇ ਪੱਲੇ ਸਾਡੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ, ਫਿਰ ਹਾਵੇ ਅਤੇ ਹੌਕੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਜਪਿਆ ਕਰੀਏ, ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਸੰਨ ਰੱਖਿਆ ਕਰੀਏ, ਔਰ ਦਾਤਾਂ ਉਹ ਬਖਸ਼ਦਾ। ਉਹਨੇ ਦਾਤਾਂ ਆਪ ਨਹੀਂ ਵਰਤਣੀਆਂ, ਉਹਦੇ ਭੰਡਾਰੇ ਭਰੇ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਨੇ। ਅਤੇ ਔਰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਜਪਣਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਸੱਚਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਸਿਫਤੋਂ ਸਾ ਲਾਂਘਾ ਕਰ ਔਰ ਉਹਨੂੰ ਜਪ, ਅਤੇ ਜਪਣ ਦਾ ਸਮਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ। ਸੱਚਾ ਗੁਰਮੁਖ ਪੰਥ ਹੈ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦਾ ਰਸਤਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਸੱਚ ਦਾ, ਅਤੇ ਸੱਚੇ ਹੀ ਉਸ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਤੁਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਸੱਚ ਉਪਦੇਸ਼ ਨਾ ਗਰਭ ਗਹਿਲਾ, ਸੱਚਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਹੈ, ਔਰ ਇਹਦੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਦੇ ਧਾਰਨੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਗਰਭ ਗਹਿਲਾ, ਉਹ ਗਰਭ ਦੇ ਹੰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਪਾਏ ਮਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਹੰਕਾਰੀ ਇਸ 'ਤੇ ਤੁਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਆਸ ਆਸਾ ਵਿੱਚ ਨਿਰਾਸਗਤ, ਇੱਛਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਰਇੱਛਤ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿਣਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿਣਾ। ਔਰ ਸੱਚਾ ਖੇਲ ਮੇਲ ਸੱਚ ਖੇਲਾ, ਸੱਚਾ ਖੇਲ ਸੱਚੇ ਦਾ ਖੇਲ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਖੇਲ ਇਹ ਕਰੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮੈਨੂੰ ਮੇਲ ਲੈ, ਫਿਰ ਸੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਲ ਸੱਚ ਮੇਲਾ ਉਹ ਸੱਚ ਸਰੂਪ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮੇਲਾ ਮੇਲ ਲਿਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਗੁਰਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਗੁਰ ਚੇਲਾ, ਗੁਰਮੁਖ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਕੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਰੂਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਸੌਂਪ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪ ਚੇਲੇ ਦੀ ਨੁਮਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਬਣ। ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਉਹ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਉਸਕਾ ਚੇਰਾ, ਜਿਹੜਾ ਰਹਿਣੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਮਾਲਕ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਫਿਰ ਚੇਲਾ ਬਣਦਾ ਨਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਅਗਲੀ ਪੌੜੀ ਵਿੱਚ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਗੁਰਮੁਖ ਹੋਮੈ ਪਰਹਰੈ, ਗੁਰਮੁਖ ਹੋਮੇ ਨੂੰ ਨਾਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਮਨ ਭਾਵੈ ਖਸਮੈ ਪੁਗਦਾ ਭਾਣਾ, ਮਨ ਅੰਦਰ ਮਾਲਕ ਦਾ ਭਾਣਾ ਪਾਉਂਦਾ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ। ਪੈਰੀ ਪੈ ਪਾ ਖਾਕ ਹੋਏ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਤੇ ਢਹਿ ਪੈਂਦਾ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਚਰਨ ਧੂੜੀ ਮੰਨਦਾ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੀ। ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਕੀ ਹਰ ਧੂੜ ਦੇ ਹਮ ਪਾਪੀ ਭੀ ਗਤ ਪਾਹੇ, ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਡੇ ਪਾਪੀਆਂ ਦੀ ਵੀ ਗਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਦਰਗਹਿ ਪਾਵੈ ਮਨ ਨਿਮਾਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਨਿਮਾਣਾ ਨਿਮਰਤਾ ਵਿੱਚ ਜਿਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਦਰਗਾਹ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਅਦਬ ਅਤੇ ਸਤਿਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਵਰਤਮਾਨ ਵਿੱਚ ਵਰਤਦਾ, ਵਰਤਮਾਨ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਰਤਾਰਾ ਕੌਤਕ ਵਰਤਦਾ। ਹੋਵਣ ਹਾਰ ਸੋਈ ਪਰਵਾਣਾ, ਜੋ ਕੁਝ ਹੋਣਾ ਉਹ ਪ੍ਰਵਾਣਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਦਾ, ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਭਾਣਾ ਮਿੱਠਾ ਉਹਨੂੰ ਲੱਗਦਾ, ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਦਾ। ਕਾਰਨ ਕਰਤਾ ਜੋ ਕਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਕਰਤਾ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਾਰਨ ਕਰਦਾ ਕੌਤਕ ਵਰਤਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਿਰ ਧਰ ਮਨ ਕਰੇ ਸ਼ੁਕਰਾਣਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਪ੍ਰਭੂ ਇਹ ਤੇਰਾ ਭਾਣਾ, ਉਸ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਸਿਰ ਮੱਥੇ ਮੰਨ ਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਰੱਬਾ ਤੂੰ ਆਹ ਮਾੜੀ ਕੀਤੀ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ, ਆਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਭੂ, ਜਿੱਦਣ ਤੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਬਖਸ਼ੀ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਤੇਰੀ ਬਖਸ਼ੀ ਸੀ, ਤੇਰਾ ਭਾਣਾ ਸੀ। ਜੇ ਅੱਜ ਇਸ ਘਰ ਵਿੱਚ ਗਮਗੀਨਤਾ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਆਈ ਆ, ਇਹ ਵੀ ਤੇਰਾ ਭਾਣਾ, ਔਰ ਤੂੰ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ, ਖੁਸ਼ੀ ਪਾਸੇ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਅੱਜ ਗਮੀ ਭੇਜ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਮਹਾਰਾਜ ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਤੂੰ ਹੀ ਪਾਸੇ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਇਹ ਤੇਰਾ ਭਾਣਾ। ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਰਾਜੀ ਹੋਏ ਰਜਾ ਵਿੱਚ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਰਜਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜੀ ਰਹਿੰਦਾ, ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ, ਹੁਕਮ ਦੀ ਅਤੇ ਰਜਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਉਹ ਰਾਜੀ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਅੰਦਰ ਜਿਉਂ ਮਹਿਮਾਨ, ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਮਹਿਮਾਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਜਿਵੇਂ ਘਰੇ ਪ੍ਰਾਹੁਣਾ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਆਪਣੱਤ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਜਨਾਉਂਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਦਿਨ ਰਹਿ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਧੰਦਾ ਨਾਲ ਕਰਦਾ ਹੀ ਆ ਨਾ। ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਰਹਿਣਾ ਹੈ ਕੁਝ ਕਰਨਾ ਕਰਾਉਣਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਿਰਤ ਵਿਰਤ ਕਰਨੀ ਆ, ਪਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਆਪਣੱਤ ਨਹੀਂ ਜਨਾਉਣੀ। ਪ੍ਰਭੂ ਇਹ ਤੇਰੀ ਹੀ ਕਿਰਪਾ ਹੈ, ਪ੍ਰਭੂ ਇਹ ਤੇਰੀ ਹੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ,
कुदरत कादर नो कुर्बान, कादर करते दी कुदरत नू भी कुर्बान। बलिहारे लेप अलेप सदा निर्बाण, कहंदे संसार दे जेड़ा है ना लेप और संसार ते इहदे विच अलेप, इहदे विच लपाई मान नहीं हुंदा, सदा निर्बाणा। इस तो बंधना तो संसारियां तो गुरमुख गुरसिख प्यारा जेड़ा है वो रहत होके रहना करदा है, इन्हां दे विच नहीं आउंदा। हुक्मी बंदा हुए कै साहब दे हुक्मै विच रहना, वो गुरमुख जेड़ा है ना वो प्रभु दा हुक्मी बंदा बनता है, हुक्म नू मनन हारा और ते साहब दे हुक्म विच वो तसलीम करदा है कि मैं दे हुक्म विच ही चलना और हुक्म तो बाहर नहीं होना। हुक्म है अंदर सब को, सारे हुक्म दे विच ही ने, हुक्म है अंदर सब को बाहर हुक्म ना कोई, नानक हुक्म है जे बुझै ता हो मैं कहे ना कोई, सब ना अवटन है सैना। जेड़ा हुक्म तो बाहर हुंदा वो अवटन दुख दुखां दा सामना करदा है ते और हुक्म विच रह के दुखां नू नकार देंदा है, लताड़ देंदा है। दिल दरिया सुमाऊ कर, दरिया रूपी दिल दरिया बना के परमात्मा दे विच समाओ कर समाउंदा है और उन्हां दुखां नू विच समा लैंदा है। गर्भ गवाए गरीबी वहना, वो गर्भ हंकार नू गवा के गरीबी दे वहन विच चलदा है, तुरदा है, धारण करदा वी इक्की उलंघ कै वी विश्वे, जिहड़ा संसार है ना इहदे विचों अग्गे लंघ के एक परमात्मा और परमात्मा वल नू तुरदा है। साध संगत संघासन बहना, फिर वो इन्हां नू अग्गे लंघ के संसार तो ना साध संगत विच आके, ये प्रभु दा संघासन है साध संगत, इहदे विच आके गुरमुख प्यारा बहिंदा है। शब्द सुरत लिवलीन होए, शब्द नू सुन के सुरत उहदे विच लिवलीन कर देंदा है। एक मेकदा हासिल करदा अनुभव अखड़ कढ़ाई गहना, कहिंदे अपना अनुभव अंदरों उपजिया होया ज्ञान दा बचन, कहिंदे जिहड़ा अखड़े उहनू कढ़ाए और जिहनू कोई पता नहीं उहनू सब कुछ दस के सिखा के और कहिंदे उहनां बचनां नू मन नू संसार वालों घड़ मुछ के मोड़ के प्रभु वल नू घड़ तोर के कह लगे गहना एक सुंदर बना लैंदा है। सिदक सबूरी साबता, कहिंदे सिदक दे अंदर सबर ते शुकर दे अंदर साबता निभदा है। शाकर शुकर ना देना लैना, वो परिपूर्ण परमात्मा दे शुकर करदा है, उहदे सबर ते शुकर विच जुड़ जांदा है और वो कहिंदा महाराज और ना देना लैना, ना किसी का देना लैना कुछ भी नहीं, रहत हाँ नीर ना डुबन अग ना दहना। ऐसे गुरसिख जेड़े आ ना वो पानी विच डुबदे नहीं ते अग साड़दी नहीं। गुर का बचन बसे जी नाले, जल नहीं डुबै तस्कर नहीं लेवै पाए ना साके जाले, उन्हों अग साड़ नहीं सकती। भाई साहब भाई गुरदास साहब कहंदे ने अगली पौड़ी विच, मेर मोहब्बत आशकी इश्क मुश्क क्यों लुके लुकाया, कहंदे प्रभु दी मेहर ते गुरसिख दी मोहब्बत और आशकी ए प्रभु दे नाल जुड़न दी और इश्क मुश्क क्यों लुके लुकाया, प्रभु दा आशक बन के उन्हूं पाउन दा उन्हूं त्याउन दा। ते कहंदे सुगंधी दुर्गंधी जिवें ए दोवें लुकाया लुकदे नहीं, भगत लुकाया लुकदा नहीं, प्रभु दा आशक है, प्रभु दा दीवाना है, प्रभु लई आपा कुर्बान कर देंदा है, अपने डकरे डकरे करवा लैंदा है, गुरु लई टुकड़े टुकड़े करवा लैंदा है और प्रभु दे लई। और चंदन वास वनस्पत, जिवें एक चंदन दे बिरछ तो सारी वनस्पति चंदन रूप हो जांदी, होए सुगंध ना आप गुणाया और सारिआं नूं सुगंधी वंडी, पर चंदन ने आपा ना जनाया कि मेरे तो ही सारे सुगंधित होए आ। गुरसिख सब कुछ करता है तो ये नहीं कहता कि मेरे तो होया, कहता नहीं मेरे मालिक ने किया है। नदियाँ नाले गंग मिल, जिमें सारिया नदियाँ ते नाले जेड़े ने गंगा दे नल मिल के होए पवित्र, ना आख सुनाया सारे दे सारे पवित्र हो गए। कदे गंगा ने नहीं कहा भाई तुसी मेरे नाल मिल के पवित्र होए हो, कहंदे कदे नहीं जनाया। हीरे हीरा बेदिया,
हीरे नूं हीरा ही विन्नदा है, और जिन्ना मर्जी थौड़ियां नाल हीरे नूं कुटी जाओ और जिन्ने मर्जी वरमियां दे नाल उहदे टुकड़े करने चाहो, वह हीरा नहीं विन्नया जांदा। और वरमे दे अगे हीरे दी कनी ला के और फिर जिहड़ा हीरे विच छेक पैंदा है, कहिंदे गुरु दा शब्द हीरा उन्हें मन रूपी हीरे नूं विन्नया ते जदों इह विज गया अणी कणी होए हृदय सुमाया, जिवें अणी और वरमे दी अणी मूहरे हीरे दी कणी ला के हीरे विच छेक पैंदा है प्रभु दे उपदेश अगे, और उहदे नाम दी कणी ला के मन रूपी हीरे दे विच छेक पाया, फिर वो अंदर समा गया। साध संगत मिल हुए मिल साध हुए, कहिंदे साध संगत विच मिल के मनुख साधु बन जांदा है, साधुआं वाले गुण धारण कर लैंदा है, हिरदे दे विच आ वसदे ने। पारस मिल पारस होए आया, पारस नूं मिल के कदे पारस नहीं बनदा, बारी पारस तो सोना बनदा है। इत्थे गुरु दी गल आ, गुरु पारस नाल मिल के गुरु दा रूप हो गया, गुरु वर्गा सिख बन गया। और निःचल निःचल गुरमति, गुरु भी निःचल सी ते गुरु दी मत भी निःचल है, उन्हों पा के गुरसिख भी निःचल हो गया। उहदा भी हिरदा यकीन भरोसा कदे डुलाए मन नहीं हुंदा। भगत बचल होए आ शल शलाया, भगतां दा प्यारा प्रभु आ ते उह शलावे तो रहते, पर भगतां ने शलावे विच आ गया, भगतां दे वस विच आ गया। गुरमुख सुख फला आ लख लखाया, गुरमुखां ने सुखदायक फल जिहड़ा सी ना इह पाया, जिहड़ा लखणे तो रहत परे परिपूर्ण परमात्मा सी ना गुरमुखां ने उहनूं पा लैणा कीता, उहनूं त्याउंदिआं पाया। सतगुरु गरीब नवाज ने कृपा कीती, इत्थे आ के 18वीं वार भाई गुरदास जी दी संपूर्ण होई आ, जिवें अगे 19वीं वार दी आरंभता होवेगी, जिन्नी क मत बुद्ध सतगुरु और सतगुरु की संगत आप बख्शिश कर दियो, उहदे मुतलक पढ़ पढ़ा के सतगुरु की हजूरी अंदर गुरु कलगीधर साहिब महाराज के पावन पवित्र अस्थान ते गुरु के गुरमत दी विचार आप दे समक्ष रखन दा जतन करांगे। सतगुरु गरीब नवाज कृपा करन, सानू मत बुद्ध बख्शिश करन, साडा आया होया सफला हो सके ते असी गुरमत दे धारनी हो के गुरु वाले बन के गुरु नाल जुड़ सकीए। ये विचारां दा तां ही लाभ आ जे जीवन विच कुछ बदलाव लियांदा, जे असी अंदरों बदलन लग पए, गुरु वल नूं तुर पए, जुड़ पए, जे तुरे नहीं जुड़े नहीं ते कोई मतलब नहीं रह जांदा ये विचारां दा। और जदों जीवन अंदर कुछ ना कुछ एक एक गल भी असी धारण कर ली ना, एक एक गुण भी, उहदा भी पता लगेगा हाँ भई इसने कुछ ना कुछ जीवन विच धारण कीता है। जे आए ते केवल एक मनोरंजन बनाया ते मनोरंजन दी तरह आए इत्थे, जिन्ना चिर बैठे ठीक है वाह वाह हो गई, फिर जदों बाहर गए ते फिर ओहो जे हो गए, ऐसा नहीं करना। बचना नूं जीवन अंदर उतारना, गुरमत नूं जीवन अंदर उतारना, फिर गुरु नाल जुड़िया जाना, फिर गुरु दे मार्ग ते तुरिया जाना, साडा आया सफला होना है। बेअंत भुल्लां दी खेमा साहब दे बचन जान हिरदियां च वसावणे, इन्नियां कु बेनतियां प्रवान करनियां। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतह।